हेलो गाइस, राधे राधे, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग? तो देखिए, हम बहुत पहले एक वीडियो बनाए थे यहीं पे और उस पर लिखे थे तुम्हारी एक्स से ज़्यादा तो ये दृश्य खूबसूरत है। गजब का वायरल हुआ था वो वीडियो भाई। और देखिए, अभी हम आज बहुत दिन के बाद अयोध्या आए। तो पानी तो हालांकि बहुत सूख गया है, अब तो सावन आने वाला है, अब भर जाएगा। और इधर देखिए कितना प्यारा सनसेट हो रहा है। इधर दूर कहीं सनसेट हो रहा है और इधर देख सकते हैं, इधर कितना प्यारा दृश्य है, दृश्य व्यू।